ये अरे रुको रुको रुको, अरे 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 ये क्या, अरे एक्सीडेंट हो गया, अरे तुमने तो गुड्डे को मार दिया, रुको रुको, पुलिस मारेगा, इनको खा जाएगा, अरे रुको रुको, अरे गिरा दिया, पैरट को मार रहा है, ये तो डायनासोर, अरे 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 ओ नो क्या करें अब, अरे रुको रुको डायनासोर, अरे रुको, पैरट को मत मारो, अरे अरे ये तो मार, चलो चलो डायनासोर को शूट करेंगे, इसको मारते हैं पहले, ये देखो मारेगी इसको, मारो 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 इसको मारो, वाह ओ रैबिट को क्या हो गया, अरे पूछ ओ गिर गया, रैबिट तो पहले ही गिर गया, वाह ये तो मर गया, नीचे मर गया, अरे चलो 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 तुम अब चलो, वाह रुको रुको रुको, नो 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 पक्षी यहाँ पर क्या करो, जंगल में जाओ, ट्रेन को जाने दो, अरे रुको रुको तुम भी दूसरे पक्षी चलो, हमारी ट्रेन को जाने दो, चलो चलो ट्रेन चलो, तुम यहाँ से चलो, वाह बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया लग रहे हो, बहुत प्यारे ट्रेन है वे तो, नो अरे छोटे वाले एलिफेंट नीचे उतरो, तुम तो बहुत बुरे हो, अरे बड़े एलिफेंट के ऊपर क्या कर रहे हो, चलो तुम यहाँ से चले जाओ, जंगल में जाओ तुम तो, चलो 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 यहाँ से जाओ, वाह बहुत अच्छे, बहुत प्यारे लग रहे हो, बहुत बढ़िया, चलो चलो जाओ, अरे अरे ऐसे डोल के नहीं बजाना, खड़े होकर बजाओ, वाह जी देखो ऐसे बजाओ, तुम भी खड़े हो जाओ, दोनों ढोलक बजाओ, वाह बहुत प्यारे लग रहे हो, अरे एलिफेंट ढोलक वाला, और ये देखो जोकर ढोलक वाला, वाह नो डायनासोर, अरे ये डायनासोर क्या कर रहा है, अरे ये देखो, अरे स्पाइडरमैन की AK-47 को पकड़ रखा है इसने तो, अरे स्पाइडरमैन की गन को पकड़ रखा है, ये तो बहुत बुरी बात है, अरे स्पाइडरमैन के ऊपर रैबिट भी है, ओ नो स्पाइडरमैन का क्या होगा अब, क्या करें, ओ नो स्पाइडरमैन को बचाना होगा, अरे ये देखो ओ नो ट्रैक्टर पर देखो किसान, अरे कितनी बड़ी गन लेकर आया है, चलो इससे शूट करते हैं, चलो चलो डायनासोर को शूट करेंगे, इसको मारते हैं पहले, ये देखो मारेगी इसको, मारो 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 इसको मारो, वाह ओ रैबिट को क्या हो गया, अरे पूछ ओ गिर गया, रैबिट तो पहले ही गिर गया, वाह ये तो मर गया, नीचे मर गया, अरे चलो चलो मैम तुम ठीक हो, वाह बहुत अच्छे, चलो साइड पे हो जाओ, अरे ये तो दोनों मर गए, इनको लेकर जाना होगा, चलो इस ट्रैक्टर पर जंगल में छोड़ कर आते हैं, चलो इसको लोडिंग करा देते हैं, ये देखो पहले लोडिंग कराएंगे डायनासोर को, और अभी रैबिट को भी इस पर लोडिंग कराएंगे, बहुत गंदा रैबिट है ये तो, चलो किसान भाई इनको जंगल में छोड़ाओ, ये तो बहुत बुरे हैं, चलो ले जाओ, थैंक यू बहुत बढ़िया, ले जाओ, वाह ओ नो ये क्या, अरे ये देखो एलिफेंट के ऊपर एक और एलिफेंट, अरे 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 ओ नो, अरे छोटे वाले एलिफेंट नीचे उतरो, तुम तो बहुत बुरे हो, अरे बड़े एलिफेंट के ऊपर क्या कर रहे हो, चलो तुम यहाँ से चले जाओ, जंगल में जाओ तुम तो, चलो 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 यहाँ से जाओ, वाह बहुत अच्छे, बहुत प्यारे लग रहे, बहुत बढ़िया, चलो चलो जाओ, वाह ये तो चला गया, वाह ओ एलिफेंट तुम कैसे हो, चलो तुम भी यहाँ से चले जाओ, वाह चले जाओ, वाह ओ नो ये क्या, ये देखो कितनी बड़ी बस, और बस के ऊपर ये देखो ओ नो कितना बड़ा पक्षी आ गया, अरे इतना बड़ा पक्षी, अरे बस के ऊपर क्या कर रहे हो, बस को तो जाना है सवारियों को लेने के लिए, चलो तुम उठ जाओ यहाँ से, उठकर चलो चलो जंगल में जाओ तुम भी, चलो एलिफेंट के साथ चलो, चलो यहाँ से चले जाओ तुम, वाह बहुत अच्छे, ओ बस कैसी है हमारी, ठीक है चलो चलो बस तुम चलो यहाँ से, वाह बहुत अच्छे बहुत बढ़िया, ओ नो ये क्या दे देखो, अरे ये तो इसके टायर ऊपर हो गए, ये तो मोटर बाइक है हमारी, अरे इसका भी टायर ऊपर गया, ओ नो अरे बेबी तुम इसके ऊपर क्या कर रहे हो, ओ नो अरे बाइक को सीधा करना है, नीचे उतरो तुम, अरे बाइक को ऐसे नहीं चलाते, चलो चलो नीचे उतरो तुम, चलो बेबी तुम भी नीचे उतरो, यहाँ पर बैठो, अरे अरे तुम भी नीचे उतरो, बाइक को सीधा करना है हमें, चलो यहाँ पर बैठ जाओ तुम आराम से दोनों, अरे ये देखो हमारी बाइक कितनी बढ़िया बाइक है, इसको सीधा कर देते हैं, ये देखो दूसरी बाइक, इसको भी हम सीधा कर देंगे, वाह कितनी सुंदर बाइक है, चलो अब तुम दोनों बाइक के ऊपर बैठ जाओ, वाह बहुत अच्छे, ऐसे बढ़िया लगते हैं, ऐसे चलाते हैं बाइक को, वाह बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे लग रहे हो तुम दोनों तो, ओ नो ये क्या, ओ ये देखो कितनी सुंदर गाड़ियाँ, और इनके ऊपर तो डायनासोर आ चुके हैं, ओ नो डायनासोर आ गए, अब क्या करें, अरे अरे इन गाड़ियों की हेल्प करनी होगी, अरे ये देखो, अरे ये लखा टकलू हेल्प करेगा हमारी, अरे ये तो सो रहा है, अरे टकलू उठ, सोना मत, चलो चलो डायनासोर को मारना है, मारो इसको, मारो मारो गिरा दो इसको, मारो टकलू मारो मारो, ये देखो लखा टकलू मार रहा है सबको, वाह बहुत अच्छे, अरे लखे टकलू बहुत बढ़िया, तुम तो बहुत प्यारे हो, थैंक यू, चलो अब सो जाओ, अब हमारी गाड़ी ठीक हो गई है, चलो इसी गाड़ी पे इसको लोडिंग करा के जंगल में छोड़ देते हैं, सारे डायनासोर को इसी गाड़ी के ऊपर लोडिंग कराते हैं, चलो ये सब गाड़ियाँ इसको जंगल में ले जाओ, वाह बहुत अच्छे बहुत बढ़िया, अरे ओ ये देखो कितनी बढ़िया ट्रेन की पटरियाँ है, ओ नो ये देखो कितनी बढ़िया ट्रेन की पटरी, इस ट्रेन तो ट्रेन को आना है, ओ नो यहाँ पर तो पक्षी भी आ चुके हैं, ओ ये पक्षी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ये देखो हमारी ट्रेन, ओ नो ट्रेन तो हमारी यहाँ पर नहीं है, अरे इसके तो डब्बे रह गए, अरे ओ नो ट्रेन हमारी कहाँ चलेगी, ये देखो इसका इंजन नहीं है, ओ ये देखो ओ नो JCB ने उठा रखा है, ओ JCB को क्या चला रहा है, अरे अरे ये तो डायनासोर चला रखा है, चला रहा है, अरे अरे ये तो हमारी ट्रेन की इंजन को लेकर जा रहे हैं, ट्रेन कैसे चलेगी, अरे अरे इसको छुड़ाना होगा, ओ चलो डायनासोर को मारना होगा, ये देखो हमारे पास थॉर आ गया ग्लैरी के ऊपर, चलो थॉर हेल्प करो हमारी, इस डायनासोर को मारो मारो तुम, मारो इसको गिरा दो, मारो गिरा दो इसको, मारो मारो गिरा दो, वाह बहुत अच्छे, ये मर गया, ओके चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ, अभी हमारी ट्रेन को नीचे उतारते हैं, चलो चलो नीचे उतारो, वाह ये देखो इसके साथ ज्वाइन करेंगे, अभी हमारी ट्रेन चलेगी, बहुत अच्छी ट्रेन, चलो तुम अब चलो, वाह रुको रुको रुको, नो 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 पक्षी यहाँ पर क्या करो, जंगल में जाओ, ट्रेन को जाने दो, अरे रुको रुको तुम भी दूसरे पक्षी चलो, हमारी ट्रेन को जाने दो,
चलो चलो ट्रेन चलो, तुम यहाँ से चलो। वाह बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया लग रहे हो, बहुत प्यारे ट्रेन है मेरी। चलो चलो वाह कितनी अच्छी ट्रेन लग रही है, तो बहुत प्यारी ट्रेन है हमारी, बहुत बढ़िया बढ़िया। चलो चलो चलते रहो। अरे रुको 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 रुको, तुम्हें ऑफ करना है। चलो चलो रुक जाओ, बहुत हो गया। ओ नो ये देखो, ओ नो ये क्या, अरे कितने सारे डॉल गुड्डे यहाँ पर आए हुए हैं। ये देखो बियर वाला कितना प्यारा गुड्डा है, वाह। ये देखो बेबी गुड्डा है यहाँ पर, वाह। सभी बोल रहे हैं कि इनको ढोलक देखना है। अरे ये तो ढोलक बजाने ही नहीं दे रहे सुप्री रो, यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इनको ढोलक बजाना है। नीचे हो जाओ तुम, यहाँ पर रुको। वाह तुम भी यहाँ पर चलो चलो। अरे इनको ढोलक बजाना है। अरे अरे ऐसे ढोलक नहीं बजाना, खड़े होके बजाओ। वाह जी देखो ऐसे बजाओ, तुम भी खड़े हो जाओ, दोनों ढोलक बजाओ। वाह बहुत प्यारे लग रहे हो। अरे एलिफेंट ढोलक वाला, और ये देखो जोकर ढोलक वाला। वाह ये गुड्डे सब सुन रहे हैं इसको, वाह बहुत बढ़िया लग रहा है ये तो। वाह अरे रुक जाओ बस बहुत हो गया, रुक जाओ। वाह अरे चलो इस डायनासोर को इसी जेसीबी के ऊपर यहाँ पर जंगल में छोड़ाएंगे। चलो जेसीबी इसको ले जाओ, तुम जंगल में छोड़ो ना। थैंक यू थॉर, थैंक यू। अरे ग्लैरी के ऊपर जाओ, तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो, बहुत बढ़िया। ओ नो ये क्या, अरे हमारे बेबी को लवाइन खा रहा है। ओ नो ये क्या हो गया, अरे बहुत बुरा है। अरे हमारे बेबी को बचाओ, अरे इसका बच्चा आ गया बड़े बेबी को बचाने के लिए। अरे अरे ये देखो घोड़े पर आए, मारो मारो इसको, घोड़े के साथ मारो मारो मारो, बहुत बुरा बहुत गंदा है, मार दो इसको। वाह थैंक यू बेबी घोड़े वाले, थैंक यू। अरे ये देखो हमारा बेबी तो ठीक हो गया, बच गया। वाह ये देखो यहाँ पर रुक जाओ इसके ऊपर। वाह बहुत अच्छे लग रहे हो तुम दोनों। ओ नो ये देखो ट्रेन की पटरियाँ, अरे ट्रेन की पटरी के ऊपर ये देखो। अरे पेपा पिग यहाँ पर क्या कर रहे हो, चलो यहाँ पर तो ट्रेन कौन है, चलो चलो यहाँ से चले जाओ तुम। ओ नो यहाँ पर तो मोंकी भी, अरे ट्रेन की पटरी पर नहीं रहना तुम दोनों को, चलो चलो यहाँ से नीचे चलो। यहाँ पर हमारी बुलेट ट्रेन चलेगी। वाह यहाँ पर हमारे पास बुलेट ट्रेन है, ये देखो कितनी प्यारी बुलेट ट्रेन है। ट्रेन को चलाते हैं, बहुत फास्ट चल रही है तो ये। अरे रुको रुको रुको, अरे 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 ये क्या, अरे एक्सीडेंट हो गया। अरे तुमने तो गुड्डे को मार दिया, रुको रुको बुलेट ट्रेन तुम तो बहुत फास्ट हो। ये देखो अरे तुमने तो इस गुड्डे को मार दिया था। अरे गुड्डा नीचे मत गिरो, यहाँ पर खड़े थे, तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो। अरे रुक जाओ बुलेट ट्रेन। ओ नो ये देखो, अरे ये देखो, ओ नो सरदार काका ये तो अरे कुछ खा रहा है, फ्रूट खा रहा है। अरे फ्रूट के नीचे भी कुछ है, ये देखो इनको निकालना होगा। अरे सरदार काका फ्रूट को साइड पे करो तुम, यहाँ से हमें निकालना है। यहाँ पर तुमने क्या दबा के रखा है, अरे चलो इसी से निकाल देते हैं। अरे ये देखो, अरे कितना बढ़िया एनिमल है ये तो। ओ नो और भी हैं, ये देखो गाय, अरे कितनी सुंदर गाय है तो। ओ नो और भी हैं, ये देखो निकालो। अरे हॉर्स, वाह कितने अच्छे हैं ये तो सभी जानवर। अरे इनको तुमने यहाँ पर दबा कर क्यों रखा था, फ्रूट खाओ, ऐसा करना बुरी बात है, मोटे हो जाओ, फ्रूट खाओ। वाह अरे बुलेट ट्रेन, वाह थैंक यू। अरे ये देखो, अरे पैरेट, अरे पैरेट के साथ ये देखो डांस कर रहा है पैरेट, कबूतर भी है, वाह बहुत अच्छे लग रहे हैं। ओ नो यहाँ पर तो डायनासोर आ गया, अरे डायनासोर आ गया यहाँ पर तो, डायनासोर मारेगा इनको, खा जाएगा। अरे रुको रुको, अरे गिरा दिया, पैरेट को मार रहा है ये तो डायनासोर। अरे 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 ओ नो क्या करें अब, अरे रुको रुको डायनासोर, अरे रुको पैरेट को मत मारो। अरे अरे ये तो मार रहा है, अब क्या करें, हेल्प के लिए किसी को बुलाना होगा। ओ नो, ओ ये तो गंदा डायनासोर है, इसको मारना होगा। ये देखो हमारे पास आयरन मैन आ गया गाड़ी के ऊपर, कितनी सुंदर गाड़ी के ऊपर आया। चलो चलो आयरन मैन बचाओ, डायनासोर को मारो, ये तो बहुत बुरा डायनासोर है। चलो आयरन मैन मारेगा इसको, मारो मारो इसको, मारो मारो इसको, गिरा दो गिरा दो। वाह बहुत अच्छे। चलो आयरन मैन तुम यहाँ पर रुक जाओ, चलो इसी गाड़ी के ऊपर लोडिंग करा देते हैं इसको, इस गाड़ी के ऊपर लोडिंग करके इसको जंगल में छोड़ो, बहुत बुरा डायनासोर है ये तो। चलो इसको ले जाओ जंगल में। वाह बहुत अच्छे लग रहे हो, बहुत प्यारे, बहुत बढ़िया। वाह